रेलवे फाटक टोबा टेक सिंह के करीब तेज रफ्तार बस ने दो मोटरसाइकिल सवारों को बस के नीचे दे दिया। खुशकिस्मती से दोनों नौजवान मामूली जख्मी हुए और मोटरसाइकिल बस के पिछले टायरों के नीचे आ गया। मौके पर खड़े सब इंस्पेक्टर ट्रैफिक पुलिस ने कोई कार्रवाई न की और बस वाला मौके से फरार हो गया। मजरूबैन का मुतालबा है कि बस ड्राइवर के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए ताकि ऐसे हादसों से बचा जा सके।